Yes, principles of management. Class, be quiet. Henry Fayol is called the father of general management and administration. He is a person who coined first of all this concept. He worked as a manager for so many years in manufacturing companies. What he analyzed, what he observed, that he wrote in a book. So that principles are based upon his experience, based upon his observation. We are talking about 19th century, I think, and nowadays in 21st century, even we are following these principles directly or indirectly. When I talk about these principles, these are nothing, these are only guidelines, which you need to follow. But you are not being forced, and it is not compulsion on your part to follow it every time. You can make certain amendments, you can bring certain changes in it. There is no hard and fast rule ki aapko usko as it is kya karna hai, follow karna hai, right? So here I am going to write the list of 14 principles given by Henry Fayol, father of principles of management. So first is division of work. If I talk about it's another name, so we will call it specialization. Principle of specialization. जब कभी भी आपने अपने एम्प्लॉइज में काम बांटना है, आपने उनकी कैलिबर के अकॉर्डिंग बांटना है, उनके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग बांटना है, जो बंदा जिसमें एक्सपर्ट है आपने उसको वही काम करने को देना है. वन पर्सन इज एमबीए इन फाइनेंस, यू विल बी मेकिंग हिम फाइनेंस मैनेजर. अनदर पर्सन इज एमबीए इन मार्केटिंग, यू विल बी मेकिंग हिम मार्केटिंग मैनेजर. दिस इज व्हाट वी कॉल डिवीजन ऑफ वर्क. सो इज माई स्कूल फॉलोइंग दिस डिवीजन ऑफ वर्क? यस. इफ आई डिड माई मास्टर डिग्री इन कॉमर्स, आई एम टेकिंग कॉमर्स क्लासेस. ठीक है. अनदर टीचर डिड MA or master degree in Hindi, she is taking Hindi classes. This is what we call division of work. As per our academic records, as per our qualification, they distributed the classes among us. This is what division of work, and everywhere division of work we can see, right? Second, we have authority and responsibility. जिन्होंने book खोली है थोड़ा सा मेरे को बताते जाना अगर book का sequence follow करना है तो. Authority and responsibility. Or firstly, I will write from my own side. Authority and responsibility. What it means? Authority means command, to give orders to others, right? Or to get the work done through others. That is your authority. Responsibility. Pura chapter ki abhi in dono topics pe organizing. Responsibility means obligation to complete the task. There should always be the parity. Parity between authority and responsibility. Authority always comes from top to bottom, and responsibility always flows from bottom to top, but they run in parallel lines. जिसको जितनी अथॉरिटी दी है उसके बिल्कुल पैरेलल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी फिक्स करेंगे. अदरवाइज ह्यूमन साइकोलॉजी है, अथॉरिटी अगर किसी को मिल जाती है और रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं मिलती, वो उस अथॉरिटी को मिसयूज करता है. एंड वी शुड अवॉइड सच सिचुएशन इन आवर कंसर्न्स. दिस इज व्हाट वी कॉल अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी. देन वी हैव डिसिप्लिन, फॉलोइंग द रूल्स एंड रेगुलेशन बींग फ्रेम्ड बाय योर सुपीरियर्स. जो भी रूल्स और रेगुलेशन बने हैं आपने उसे फॉलो करना है. अगर उनको फॉलो नहीं किया जाता तो पनिशमेंट का क्राइटेरिया आपने अपनी ऑर्गेनाइजेशन में चलाना है, ताकि मेरी हर ह्यूमन बीइंग को डर रहे कि अगर वो डिसिप्लिनरी रूल्स नहीं फॉलो करेंगे तो उनके अगेंस्ट एक्शन लिया जा सकता है. वंस डिसिप्लिन इज देयर, यू कैन अवॉइड क्योस इन योर ऑर्गेनाइजेशन. क्योंकि हर बंदा क्या कर रहा है, रूल्स को फॉलो कर रहा है. अगर रूल्स नहीं फॉलो होंगे तो पनिशमेंट मिलेगी या फाइन लगेगा या सैलरी डिडक्ट होगी. दिस इज व्हाट वी कॉल डिसिप्लिन. आगे चलते हैं. यूनिटी ऑफ कमांड. One boss, one employee. Am I right? एक टाइम पे एक बॉस एक ही एम्प्लॉय को क्या करेगा, ऑर्डर करेगा, इन ऑर्डर टू अवॉइड कंफ्यूजन, ताकि उसके माइंड में कोई भी तरह का स्ट्रेस या बर्डन ना रहे कि मैं किसको ऑर्डर पहले फॉलो करूं और किसका बाद में. एक ही टाइम पे एक पियन को दो ऑफिस से आवाज आती है, कम टू माई रूम. सो ही इज इन कंफ्यूजन, वेयर टू गो. सच टाइप ऑफ सिचुएशन ऑलवेज क्रिएट्स स्ट्रेस. इन ऑर्डर टू अवॉइड द स्ट्रेस, you just make a policy. Ek time pe ek employee ko ek hi boss kya karega, order karega, and this should be followed throughout the organization. Isi ka ek companion hai bhai, unity of direction. One head, one plan. To bring the coordination in your organization, one head, one plan should always be followed. मतलब आप जिस ग्रुप के मेंबर हैं, उस ग्रुप का जो गोल है आपको एज अ मेंबर वही गोल फॉलो करना है. आप अपना पर्सनल गोल साइड पे रखें. पंजाबी और हिंदी में हमेशा एक एग्जाम्पल देती हूँ, अपनी खिचड़ी अलग अलग नहीं पकानी, अपनी डफली अपना राग नहीं बजाना. जो आपको बोला गया है करने को आपको वही करना है. मींस जो आपके हेड ने आपको बोला है आपको वही करना.
आपका पर्सनल गोल कुछ भी हो सकता है, बट यू हैव टू फॉलो द ग्रुप गोल्स. दिस इज व्हाट वी कॉल यूनिटी ऑफ डायरेक्शन. यू हैव टू मूव इन द डायरेक्शन बीइंग टोल्ड टू यू. जिस डायरेक्शन में आपको मूव करने को बोला गया है, आपने उसी तरफ मूव करना है. अपनी रास्ते खुद नहीं चुनने, अपनी डेस्टिनेशन खुद नहीं चुननी. आपके हेड ने जो बोला है आप वही करोगे. दिस इज व्हाट वी कॉल यूनिटी ऑफ डायरेक्शन. देन वी हैव प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर. क्या ये ऑर्डर वो है जो बॉस अपने एम्प्लॉई को देता है? नो, दिस इज नॉट सच ऑर्डर. दिस ऑर्डर डजंट मीन कमांड. दिस ऑर्डर मीन्स ऑर्डरलीनेस. व्हेन आई एंटर्ड इन द क्लास वॉज इन ऑर्डर. When I entered in my drawing room, it was not in order. The things were being scattered here and there. These two statements, what these statements are defining to you? What meaning you are deriving from these two statements? When I entered in the class was in order. What it means? Everything was at its right place. Everything was at its right place means कुछ भी बिखरा नहीं पड़ा था. सारी चीजें अपनी proper जगह पे थी. When I entered in my drawing room, the things were scattered here and there. Means it was not in order. हर चीज को रखने की एक जगह फिक्स की जाती है. अगर वह चीज जहां से आपने उठाई है वहीं पे रखते हो वापस, तो आपको दोबारा से उसे ढूंढने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती. तो सच सिस्टम शुड बी फॉलोड इन योर ओन फैक्ट्री, इन योर ओन ऑर्गेनाइजेशन. अदरवाइज यू विल वेस्ट अ लॉट ऑफ टाइम टू फाइंड द थिंग्स. कस्टमर वेट कर रहा है मेरे शोरूम के बाहर और सामान बिखरा पड़ा है. पहले तो जब आप सामान ढूंढने निकलोगे, कुछ सामान जो बिखरा पड़ा है नीचे फ्लोर पे, वो आपके पैरों के नीचे दबके खराब हो जाएगा. अगेन अ लॉस. ठीक है, आपने सामान को रैक्स में संभाल के रखा है. भारी जो सामान है वो नीचे वाली शेल्फ में रखना, जो लाइट वेट सामान है वो ऊपर रखना. दिस इज द क्राइटेरिया टू कीप द थिंग्स इन योर गोडाउन, इन योर वेयर हाउस. देन वी विल बी कॉलिंग इट इज इन ऑर्डर. राइट थिंग्स एट राइट प्लेस मीन्स जब मेरे को चाहिए आसानी से मेरे को सामान मिल जाए. बहुत बार आप कहीं शॉप्स पे जाते हो और वो कहते हैं मैं सामान मंगवा रहा हूँ गोडाउन से. It takes 5 minutes, you wait. It takes 10 minutes, you wait. हार क्या बोलते हैं, कितना टाइम लगेगा. It means कि वहाँ पे mismanagement है, they are not able to find the things. And you go to another shop, उसने हर shelf के ऊपर छोटी छोटी slips लगाई हैं, वहाँ पे पता चल जाता है यहाँ पे सामान कौन सा है. Like I am going to a stationery shop and I want a black pen, red pen. They pasted the slip, red pen, blue pen, black pen. ठीक है, तो आसानी से वो pen उसी shelf में से निकालते हैं and they present. This is what we call order. Or such type of order you have to follow in your own organization. If the library is being full of registers and chalks and these sticks, etc., that is not in order. Because the library is meant for books. ठीक है, ये सामान जो chalk है और ये जो sticks है मेरे classroom में होनी चाहिए. Why that are laying in the library? It means कि library is not in order. ठीक है, और यहाँ पे हर बेंच के ऊपर लाइब्रेरी की बुक्स बिखरी हुई हैं. अगेन माय क्लासरूम इज नॉट इन ऑर्डर. मतलब जो सामान जहां पे होना चाहिए आपको वहीं पे रखना है. दिस इज द मेन स्ट्रेस ऑफ दिस प्रिंसिपल व्हिच वी कॉल प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर. देन अगला नाम थोड़ा सा बड़ा है, बट इट इज वेरी इजी टू अंडरस्टैंड. सबऑर्डिनेशन ऑफ, बोलो नाम, इंडिविजुअल इंटरेस्ट टू जनरल इंटरेस्ट. मेजोरिटी का फायदा जिस तरफ है आपने उस चीज को मानना और फॉलो करना. व्हाट इज इन द फेवर ऑफ मेजॉरिटी, व्हाट इज इन द फेवर ऑफ जनरल इंटरेस्ट, दैट पॉलिसी और स्ट्रेटजी यू नीड टू फॉलो. यू नीड नॉट टू फेवर एनी पर्टिकुलर ग्रुप. लाइक सो एंड सो इज बिलोंगिंग टू योर फैमिली एंड यू आर गिविंग हिम द इंक्रीमेंट, यू आर गिविंग हिम द प्रमोशन, दैट इज इन द इंटरेस्ट ऑफ अ सिंगल पर्सन. हाउ कैन यू बी बायस्ड विद हिम? आपको क्या है उसके साथ किसी भी तरह कोई प्रेजुडिसेस या आपने कोई भेदभाव नहीं करना. यू नीड टू बी ऑब्जेक्टिव. सो व्हेनेवर यू आर फ्रेमिंग द पॉलिसी, दैट शुड बी फ्रेम्ड इन द इंटरेस्ट ऑफ ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन, नॉट इन द इंटरेस्ट ऑफ सिंगल पर्सन. दिस इज व्हाट वी कॉल सबॉर्डिनेशन ऑफ, एक वर्ड मैंने मिस कर दिया, ऑफ इंडिविजुअल इंटरेस्ट. इंडिविजुअल, इंडिविजुअल मीन्स अ सिंगल पर्सन. आपने एक सिंगल पर्सन के इंटरेस्ट को नहीं देखना, उस इंटरेस्ट को दबाना है किसके कंपैरिजन में, जनरल इंटरेस्ट के कंपैरिजन में. So you are not going to favor a single person. You have to make the policies, you have to frame the strategies which are in the favor of overall organization. Because once the overall organization is being uplifted, that is being grown, definitely each and every individual working in my organization will get uplifted. अगर मेरी overall organization profit में जाती है तो सबको फायदा होने वाला भाई. सबको increment मिलेगा, सबको bonus मिलेगा, सबकी salary बढ़ेगी. So that's why always make the policies in the interest of general people. Not in the interest of a single individual who is in your good books, right?
So this is subordination of individual interest to general interest. Then we have equity. There should not be any type of discrimination on the basis of gender, on the basis of religion, on the basis of caste. You belong to the Sikh family and you are appointing only the Sikh persons into your organization, and you always give the preference for appointing the Sikh people in your organization. It is not equity. Whosoever is a deserving candidate, that person should be appointed in your organization, not based upon any religion or caste, etc. And when I talk about equity, so there should not be any type of discrimination on the basis of male or female. Like you yourself are a male and you are working as a general manager and you just give the preference to appoint the male persons in your organization, again, it is not justified. Okay? If you find a deserving candidate and she is a female, you should outrightly issue an appointment letter to her, because she is also occupying the same qualification which you desire for that particular job. This is what we call equity, right? So equal behavior hona chahiye. When, once you are following equity, then definitely as management, you deserve respect. Automatically subordinates aapko respect denge. Lekin agar aap kisi bhi tarah ki discrimination karte hain, meri organization ka atmosphere kabhi bhi achha nahi hoga. There will always be conflicts. There will always be protest from the side of employees, and we should avoid it. This is what we call equity. Then we have fair remuneration to employees. Fair remuneration. Remuneration here means salary and other benefit. Aur aap fair ka matlab kya, what is justified? What do they deserve? Aapki organization mein kaam karne wale kisi bhi bande ko kabhi ye na lage ki he or she is being harassed. He or she is being demotivated. Aur kabhi bhi wo ye na soche ki mere ko is organization mein ab jyada der kaam nahi karna, I just want to leave. आमतौर पे अगर फाइनेंशियल बेनिफिट किसी को नहीं मिलते तभी वो ऑर्गेनाइजेशन छोड़ के जाने के बारे में सोचते हैं. नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, व्हाट इज फेयर? दैट डिपेंड्स अपॉन इवन द पेइंग कैपेसिटी ऑफ माय एम्प्लॉयर. अगर मैं एक सोल प्रोप्राइटर की बात करूं, क्या वो अपने एम्प्लॉय को 1,00,000 सैलरी पर मंथ दे पाएगा? नो. अगर मैं रिलायंस, टाटा, बिरला की बात करूं तो डेफिनेटली दे कैन अफोर्ड टू गिव अ लार्ज पैकेज टू देयर एम्प्लॉयज. सो फेयर डजंट मींस फ्रॉम ओनली द व्यू पॉइंट ऑफ एम्प्लॉय, इट इज फ्रॉम द व्यू पॉइंट ऑफ एम्प्लॉयर एज वेल. उसने अपनी पेइंग कैपेसिटी भी देखनी है भाई. खुद थोड़ा ना लॉस में जाना है कि एम्प्लॉयज को लाखों करोड़ों का पैकेज देते जाओ. जितना वो अर्न करेगा उसके अकॉर्डिंग ही तो वो सैलरी पैकेज डिसाइड करेगा. सो डोंट थिंक इट ओनली फ्रॉम द व्यू पॉइंट ऑफ एम्प्लॉय, बिकॉज एवरी एम्प्लॉय वांट हाई पैकेज. आपने एम्प्लॉयर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखना है उसकी पेइंग कैपेसिटी कितनी है. दिस इज व्हाट वी कॉल फेयर रेम्यूनरेशन. देन व्हाटएवर इज इन माय माइंड दैट आई एम राइटिंग, देन वी विल टेल इट फ्रॉम द बुक कौन सा रह गया, राइट? इनिशिएटिव. What is the meaning of initiative? Just motivate your employees to come forward, because every person is unique. Every person is having certain creativity. We should tell them, if you are having any new idea, any new innovation in your mind, which can uplift my organization, just come forward. Don't hesitate. We have to create a confidence among them. ताकि मेरी ऑर्गेनाइजेशन में सुधार लाने के लिए, उसमें इंप्रूवमेंट लगा लाने के लिए अगर उनके माइंड में कोई अच्छा आइडिया है तो हम उस आइडिया को इनवाइट करते हैं. डोंट स्नब देम, रादर मोटिवेट देम टू ब्रिंग द न्यू आइडियाज इन द ऑर्गेनाइजेशन. दिस इज व्हाट वी कॉल इनिशिएटिव. और इनिशिएटिव का एक बहुत अच्छी एग्जाम्पल आपकी बुक में उसने लिखी होती है, दैट इज इंस्टॉल अ सजेशन बॉक्स. ठीक है, वहां पे ये भी लिखा होता है, इवन डोंट नीड टू डिस्क्लोज योर नेम. ठीक है, हम एनुअल जनरल मीटिंग में अगर आपका आइडिया हमें पसंद आया, वी विल आस्क फ्रॉम यू एंड देन वी विल बी ऑनरिंग यू फॉर इट, राइट? तो जरूरी नहीं है कि मैनेजमेंट आपका दिया हुआ आइडिया माने, और ये भी जरूरी नहीं है कि एवरी टाइम मैनेजमेंट इज गोइंग टू डिस्कार्ड योर आइडिया. हो सकता है कभी मैनेजमेंट को आपका आइडिया पसंद आ जाए और मैनेजमेंट उसे क्या कर ले, इंप्लीमेंट कर ले. दिस इज व्हाट वी कॉल इनिशिएटिव. मींस एम्प्लॉयज को किसी भी हालत में दबाना नहीं है. ठीक, देन वी हैव एस्पिरेट डी कॉर्प्स इन योर बुक. इट इज एट लास्ट नंबर, एस्पिरेट डी कॉर्प्स. We should always promote unity in command. Unity in command नहीं, unity is in strength. Unity is strength. एकता में बल है. Means मिलजुल के अगर काम करेंगे, we can achieve anything. Means हर impossible task को मैं achieve कर लूंगी if we will be promoting team spirit. Tell me, its tagline is I should be replaced with we. ठीक है, मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता, हम मिलके सब कुछ कर सकते हैं. So this is what we call aspirate decorps. What is being left in between? Okay, centralization and decentralization. Centralization means keeping the power in few hands or in one hand. Decentralization means delegating the power to the lower level throughout the organization. जब आप decision making authority अपने पास ही रखते हैं वो centralization है. जब अपने lower level को भी आप authority दे देते हैं decision लेने की, वो decentralization है.
So should I have every time centralization or should I have all every time decentralization? No, there should be a proper blend of it. There should be the proper mixture of it, right? बहुत ज्यादा important decision है, बहुत ज्यादा strategic decision है, वो top management अपने पास रखे, routine के matters decentralize कर दे, अपने low levels को करने को बोल दे, because that are my normal activities. What else is scalar chain? Yes. Let me draw its diagram. It is in the form of inverse V. English के alphabet V को उल्टा कर दो तो हमारा scalar chain बनता है. So here I keep A, B, C and D. E, F and G. Line of authority ranging from top to the next level we call scalar chain. जब authority की line आपकी top से लेके अगले levels को shift होती है तो उस chain of authority को या flow of authority को हम scalar chain कहते हैं. आमतौर पे A is the hub of the information. A B को बात बताता है. A साथ में B को कह देता है अपने next level को बता देना. C को जो बात पता चली उसने अपने नेक्स्ट लेवल को बतानी है. इसी तरह से A E से बात करता है एंड सो ऑन. इट इज गोइंग टू बी अ वेरी लेंथी पाथ बट समटाइम्स यू नीड टू सर्कुलेट द इन्फॉर्मेशन इन अ वेरी शॉर्टेस्ट टाइम पीरियड. इमरजेंसी सिचुएशन है, आपको बहुत जल्दी वो इन्फॉर्मेशन पहुंचानी है. इन दैट वे सी कैन डायरेक्टली कॉल टू एफ. सी किसी और लेवल का बंदा है, ठीक है, और एफ किसी और डिपार्टमेंट का बंदा है. दोनों को आपस में कम्युनिकेशन करना पॉसिबल हो सकता है बट इन केस ऑफ इमरजेंसी सिचुएशन दिस इज अ शॉर्टेस्ट वे यू कैन फॉलो एंड दैट शॉर्टेस्ट वे वी कॉल गैंग प्लान. रूटीन में यू हैव टू फॉलो द पाथ डिस्क्राइब टू यू. अब तो ऑर्गेनाइजिंग का पूरा चैप्टर कर लिया भाई, जो जिसका सीनियर है वो उसी से बात करेगा ना, और अपने जूनियर को क्या करेगा, इंटीमेट करेगा अबाउट एनी इन्फॉर्मेशन. लेकिन कोई इमरजेंसी सिचुएशन अराइज हो गई, रातों रात हम चाहते हैं मेरी ऑर्गेनाइजेशन के हर एम्प्लॉय तक वो बात पहुंचे. सो फॉर दैट पर्पस यू विल टेल अदर पर्सन कि आपको जो जानता है ना उससे आप बात कर लो और उसको ये बात बता दो. इन दैट वे वी कैन एस्टैब्लिश व्हाट गैंग प्लान. सो दिस इज व्हाट वी कॉल स्केलर चेन. एनीथिंग लेफ्ट? ओके, स्टेबिलिटी ऑफ द पर्सोनल. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्टेबिलिटी ऑफ द पर्सोनल? We need to make our employees the permanent employees in my organization. आपका employee ये नहीं है कि दो महीने पहले join करता है और third month में वो आपकी organization को छोड़ के जाने के बारे में सोचता है. Such system will always hamper the working of my organization. Again, I will be in the need to appoint the new persons. I will be in the need to train the new person, and that is going to be a cumbersome job for my organization because I need to spend upon advertisement. I need to spend upon interview. I need to spend upon their training of the new employees. So in order to avoid such type of situation, always make them the permanent employees so that they should have a job security. They should have a mental satisfaction. They should have the job security. कभी भी उनके मन के में डर ना रहे कि उनको कभी भी निकाल दिया जाएगा. जब आपकी ऑर्गेनाइजेशन में काम करने वाले बंदे आपसे सेटिस्फाइड हैं, वो कभी भी आपको छोड़ के जाने के बारे में नहीं सोचेंगे, और आपका हर वो पुराना एम्प्लॉई जो एफिशिएंट है, जो एक्सपीरियंस है, वो आपके लिए इनवैल्यूएबल एसेट है. एंड हाउ कैन यू अफोर्ड टू लूज देम सो फ्रीक्वेंटली? आपको इतनी जल्दी जल्दी उन्हें आपकी ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ के नहीं जाने देना. सच policies and such strategies you have to make so that they can become or they will become the permanent employees of your organization. So with this we are going to wind it up. That is 14 principles given by Fjord. Okay, I have certain questions or MCQs are related to it whereby you will be identifying which principle he is talking about. Scientific and the features and the importance we will also discuss from this chapter because that are also important from examination point of view. So should I leave the class? Okay, everybody will listen the case study carefully. Arvind is a senior software developer in an IT company. In the course of his work, he comes across many opportunities which tempt him to misuse his power for his individual benefit at the cost of interest of the company. Arvind exhibit exemplary behavior and raise his status in the eyes of the company. Which principle of management is followed here? आपको बात क्या समझ आई है अरविंद के बिहेवियर से? क्या बात समझ आई है? हाँ जी, सॉफ्टवेयर डेवलपर है, अपना काम करते हुए उसे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज मिली जिसके कारण उसने अपनी पावर को क्या किया, मिसयूज किया. किसके लिए? For his individual benefit, उसने कंपनी के इंटरेस्ट को बिल्कुल इग्नोर किया. मैंने लाइन क्या बोली है?
he came across many such opportunities which tempted him to misuse his power for his individual benefit at the cost of interest of the company. Arvind exhibited exemplary behavior and raised his status in the eyes of the company. Which principle of management is followed here? Hanji. Option batao, authority and responsibility, order, subordination of individual interest to general interest, scalar chain. Is it violated or followed? Subordination of individual interest is violated or being followed? अच्छा follow हुआ. Individual interest, उसने अपने individual interest को priority दी है. Violate हुआ. Okay, let's see. मैंने बोला ब्रेक में देखते हैं, आप रुके ही नहीं कल. ठीक है जी, सबॉर्डिनेशन ऑफ इंडिविजुअल इंटरेस्ट टू जनरल इंटरेस्ट इज फॉलोड, इज नॉट फॉलो, इज वायलेटेड. ठीक है, यू ऑब्जर्व दैट इन योर स्कूल एवरी एक्टिविटीज इज असाइंड अ प्लेस लाइक प्लेग्राउंड फॉर स्पोर्ट्स, laboratory for experiments, library for reading, and things are also allocated places accordingly. Which principle? Yes. ठीक है, जो चीज जहां पे होनी चाहिए उसे वो प्लेस एलोकेट की गई है, तो ऑर्डर अब आपको पता चल गया. चलिए जी एक और देखते हैं. प्रोडक्शन मैनेजर ऑफ एन ऑटोमोबाइल कंपनी आस्क द फोरमैन टू अचीव द टारगेट ऑफ 200 स्कूटर्स पर डे. यहां तक समझ आ गया? प्रोडक्शन मैनेजर ने फोरमैन को बोला कि पर डे 200 स्कूटर्स की मैन्युफैक्चरिंग होनी चाहिए, बट ही डिड नॉट गिव हिम द अथॉरिटी ऑफ रिक्विजिशन टूल्स एंड मटेरियल्स फ्रॉम द स्टोर डिपार्टमेंट. अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा, देयर शुड बी. रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी लेकिन अथॉरिटी ही नहीं दी कि शोरूम में से सामान ले आना, या बजट नहीं एलोकेट किया, बाजार से अगर कोई सामान की शॉर्टेज होती है तो वो खरीद लाना. इट मीन्स की अथॉरिटी नहीं मिली, रिस्पॉन्सिबिलिटी बिकम्स जीरो इन दैट केस. ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी यूजलेस हो जाएगी, मीनिंगलेस हो जाएगी, वो उसे अचीव नहीं कर पाएगा. सो दैट इज बीइंग वायलेटेड हियर. आगे चलते हैं. पूजा ओपन्ड अ कन्फेक्शनरी शॉप इन हर लोकेलिटी, शी एम्प्लॉयड 12 पर्सन्स देयर, द सेल्स पर्सन्स वर अलाउड टू क्लोज अ डील विद द बायर बाय गिविंग मैक्सिमम डिस्काउंट ऑफ 10%. क्या समझ आया अभी तक? वन लेडी इज रनिंग अ कन्फेक्शनरी शॉप, 12 बंदे उसने अपॉइंट किए हैं, उसने अपने सेल्स पर्सन को बोला है आप मैक्सिमम अपने कस्टमर्स को 10% डिस्काउंट एमआरपी पे दे सकते हो. यहां तक क्लियर है? आगे चलते हैं. वेयर एज द डिसीजन टू गिव एनी फर्दर डिस्काउंट रेस्ट विद पूजा एज फाइनल अथॉरिटी. अगर उससे ज्यादा भी कभी देना पड़े डिस्काउंट तो पूजा के पास पूरी अथॉरिटी है, वो बढ़ा भी सकती है डिस्काउंट को. विच प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट इज हाईलाइटेड हियर? इसने दिया है स्केलर चेन, authority and responsibility, centralization and decentralization, all of these. B, aap authority or responsibility kya? Okay, let me check. Centralization, decentralization. Centralization and decentralization. Throughout the organization, matlab वैसे बंदा चलो एक ही है, अगर उससे ज्यादा डिस्काउंट देना है तो पूजा के पास अथॉरिटी है. इट मींस कि डिस्काउंट बढ़ाने का परसेंटेज जो है वो क्या है? सेंट्रलाइज्ड डिसीजन है. हम लोगों ने जो रूटीन के मैटर थे, मतलब रूटीन में जो कस्टमर आएंगे 10% से ज्यादा नहीं देना. अगर कोई कस्टमर आपकी जान पहचान का आता है या कोई रेगुलर कस्टमर है या ज्यादा क्वांटिटी में खरीदना चाहता है तो हम उसे ज्यादा दे सकते हैं, लेकिन मैनेजर से पूछना पड़ेगा. एंड हु इज द मैनेजर इन दिस केस? पूजा. दिस इज सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन. डू यू एग्री विद इट? अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसने बोला था? रिस्पॉन्सिबिलिटी की तो कोई बात ही नहीं हुई. चौहान लिमिटेड मैन्युफैक्चरिंग एलईडी लाइट्स इज रनिंग अंडर हैवी लॉसेस. श्रेय आपने आंसर करना. द मैनेजमेंट मेड सम चेंजेस इन द फ्रेमवर्क एंड आस्क द वर्कर टू वर्क ओवर टाइम विदाउट एनी एडिशनल पेमेंट. आई एम रिपीटिंग द लाइन. This company is manufacturing LED lights. अभी फिलहाल ये company losses में जा रही है. Management ने organizational framework में कुछ changes करी और workers को बोला आप overtime करना, लेकिन addition में payment नहीं मिलनी. Soon the company revived and the management honored the commitment of their employees by giving e
ESOPs, Employee Stock Option Plan, ठीक है, क्योंकि इंप्लॉयज ने ओवरटाइम किया था, हमने सैलरी बढ़ाने का कोई खास प्रॉमिस नहीं किया था, लेकिन अब हम अपने इंप्लॉयज को ऑनर करना चाहते हैं बिकॉज दे हेल्प्ड अस टू रिवाइव. कहीं पे आपकी कंपनी लॉस में जा रही थी, उनके हार्डवर्क के कारण, उनके ओवरटाइम के कारण वो प्रॉफिट में कन्वर्ट हो गई. विच प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट इज डिस्क्राइब्ड हियर? डिसिप्लिन. हाउ यू आइडेंटिफाई डिसिप्लिन? दे फॉलोड द रूल्स एंड रेगुलेशन. ठीक है, बिल्कुल, चलो ठीक है. एनसीईआरटी में ये एग्जांपल है, एम्प्लॉयज ने रूल्स को फॉलो किया, ठीक है, और अगर वो रूल्स ना फॉलो करते तो पनिशमेंट वाला क्राइटेरिया होता. रूल्स को फॉलो किया है तो उसने एम्प्लॉयज की कमिटमेंट को क्या किया है, ऑनर किया है. सो दैट्स व्हाई इट इज डिसिप्लिन. ओके, हां जी, हाउ कम? स्टेबिलिटी ऑफ पर्सनल इज नॉट इन द ऑप्शन.